अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। अच्छा जी, ये वही सुबह का टाइम है और गुग्गू ने जो है अपनी जगह वो थोड़ी-सी चेंज कर ली है। मौसम अचानक ही बहुत ज़्यादा चेंज हो गया, तो गुग्गू ने भी अपनी जगह चेंज कर ली। 4 दिन पहले बहुत अच्छी सर्दी थी कराची के अंदर, लेकिन फिर अचानक से जो है वो टेम्परेचर थोड़ा-सा ज़्यादा हो गया। अब गर्मी तो ख़ैर नहीं है, लेकिन उस तरह से सर्दी नहीं है। तो मैंने हमेशा की तरह यहाँ पर पानी डाला। और एक चीज़ मैं ये सोच रही थी कि अब मेरे लिए गाड़ी आहिस्ता-आहिस्ता मतलब मार्च से जो है वो लेके जाना थोड़ा-सा ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि गुग्गू हमेशा गाड़ी के नीचे सोता है और मुझे भी एक इत्मीनान होता है कि यार वो गाड़ी के नीचे सो रहा है। गुग्गू सर्दियों में गाड़ी के नीचे बिल्कुल भी नहीं जाता, गर्मियों में वो गाड़ी के नीचे जाता है, तो मैं गुग्गू की भी खातिर गाड़ी छोड़ देती हूँ अक्सर गर्मियों में। अच्छा जी, यहाँ पर गेम दोबारा स्टार्ट होने लगा है। रिजवानुल्लाह कुछ बातचीत कर रहा है। किया था ऐसे हुसैन हम तुम जो है बहुत वो तेज हो एंड में आए हैं, यार। जब गेम ख़त्म हो चुका है और यहाँ पे मेरी इसको पकड़ो तुम मेरे लोग का पेरेंट्स बंदा का है। दंगल चलता है और इधर यहाँ पे इनका दंगल चल रहा है। चलो ठीक है गाइस, मेहमान है। और 19 के साथ गेम चल रहा है। 22 पे जीते और 21 पे पॉइंट होगा। चले मेहमान कंट्रोल करो। नहीं नहीं अच्छा जी, प्रोग्राम तो यहाँ पे तकरीबन ख़त्म हो चुका है। मैं आपको दिखाती हूँ ये वाला एरिया। ये एरिया है, ये वाला एरिया जो है वो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है। क्या हुआ? ये वाला एरिया मुझे बहुत पसंद है। यहाँ पर एक कैट है और उसके 3-4 बच्चे हैं जिन्हें मैं देखने में मुझे दिख रहे हैं। लगता है घूमने फिरने गए मैं, तो मुझे असल में आप लोगों को उनसे मिलवाना था। ये फ्रेम चलेगी दिखाना। ये जो लुक है ना, ये बहुत अच्छा लगता है। ये थोड़ा सा झड़ गया ना कॉलर पे। जी मैडम। गोगो नहीं आना। गोगो क्या हुआ है? क्या हुआ? ओके, फाइन। हेलो, हेलो शूटिंग। मैं बिल्कुल खामोश होकर इन लोगों की ये हरकतें देख रही हूँ। जैक और माशा की बहुत बनती है आपस में, माशाल्लाह माशाल्लाह। जैक इतना बदतमीज़ है, सबको मारता है। लेकिन वही बात है ना, मैं हर बात यहाँ मैंने जो है वो क्लीनिंग की है, उसका सामान रखा हुआ है, झाड़ू और ये। और जैक को लिटर जाना है, लेकिन माशा जो है वो लाजमी चेक करेगी। माचा, आपने नहीं जाना लिटर? माचा, ये गई मैडम जैक के पीछे। डॉक्टर मुन्नी नज़ारे कर रही, ऑडियंस बनी हुई है। जैक ड्राई फ्रूट खाता है ना, इसलिए जैक पानी बहुत ज़्यादा पीता है। जैक भी और नबील भी दोनों ड्राई फ्रूट खाते हैं।
इनको वेट इसलिए नहीं देती क्योंकि इन्हें गैस्ट्रो इशू है, इन्हें चिकन या लीवर कुछ भी डाइजेस्ट नहीं है, तो फिर ये लोग ड्राई खाते हैं और खूब सारा पानी पीते हैं। नबील माशा को कुछ कहता नहीं है, माशा के साथ खेलता है, लेकिन नबील बहुत ही ज़्यादा जज्बाती होकर खेलता है, इसलिए नबील को फ़िलहाल मैंने बंद किया हुआ है ताकि माशा को चोट ना लगे, क्योंकि माशा भी नबील के साथ बहुत खेलती है, रुकती नहीं है। लास्ट टाइम बेला छोटी थी और डॉली बड़ी थी, तो डॉली बेला दोनों आपस में बहुत खेलते थे, हम खुश होते थे कि यार वो बड़ी कैट है, उसको मार नहीं रही है, तो ठीक है, इट्स ओके। लेकिन जब बेला जो है वो डॉली के साथ खेलने के बाद सोई और जब वो उठी ना तो उसकी गर्दन बिल्कुल अकड़ गई, तो डॉक्टर्स तो डायग्नोज ही नहीं कर पा रहे थे। तो बहरहाल एक डॉक्टर ने कहा कि ना कपड़ा गर्म करके आप इसकी गर्दन की सिकाई करें। तो हुआ ये था कि उसकी कोई मतलब कोई सेल उसका हल्का सा डैमेज हुआ था या इस तरह की कोई चीज़ हुई थी, तो वो सिकाई के बाद बिल्कुल ठीक हो गई थी। हालांकि इस इशू की वजह से उसे डॉक्टर्स ने IV लगा दी थी और ड्रिप्स पे कर दिया था कि नर्व इशू हो सकता है। उसे कोई नर्व इशू नहीं था, बस उसका कोई सेल थोड़ा सा यामा हो गया था, या नस नहीं चढ़ जाती जो हम कहते हैं नस चढ़ गई है, तो उसकी नस चढ़ गई थी, तो वो ठीक हो गई थी। फिर दोनों लगे पड़े, लेकिन फिर भी मैं इनके सर पे सवार हूँ। चलो वीडियो भी बन जाएगी और दूसरा मैं ज़रा ये देख भी लूँगी। मैं नहीं चाहती माशा को किसी भी किस्म की कोई चोट लगे। पटक पटक के फेंक रहा है इसको, लेकिन वो इतनी शैतान है ना। अभी माशा ने मेरा बुरा हाल कर दिया है। माशा बेटा छोटे हो आप। माशा ने मेरे हाथ का बेड़ा गर्क कर दिया, मेरे पूरे बाजू का खेल खेल के, नोच नोच के, काट काट के। इतनी बदतमीज़ है माशा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और जो बेल का बटन है ना उसे भी प्रेस कर दें, ताकि इतनी प्यारी प्यारी सी वीडियोस आप लोग को देखने के लिए मिलती रहें। और इंशाल्लाह चूँकि मेरा अब 4 साल का एक्सपीरियंस है इनके साथ, तो मैं कुछ इन्फॉर्मेशंस, कुछ टिप्स वगैरह भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, जो मेरा एक्सपीरियंस इनके साथ रहा है या किन हालात में किस तरह से मैंने इन्हें ट्रीट किया है, वो सारी चीज़ें मैं ऐसे ऐसा आपके साथ शेयर करती रहूँगी। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि ये मज़े मज़े की और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप लोगों को मिलती रहें। थैंक यू।